भाई क्या आपने भी सोचा कि हम जब सोते हैं तो हमें खर्राटे क्यों आते हैं? तो ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, मैं बताता हूँ। देखो, नॉर्मली जब हम सांस लेते हैं तो वो हमारे नाक या फिर मुंह की मदद से अंदर जाती है और विंड पाइप की मदद लेके छाती तक। तो बात ऐसी है कि जब हम जगे होते हैं तो हमारे शरीर का एक एक अंग पूरा एक्टिव होता है, एक एक अंग। पर जब हम सोते हैं तो हमारे सारे मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं, जिससे हमारे गले के मसल्स भी रिलैक्स होते हैं, जिसकी वजह से होगा ये कि जहाँ से हवा जाती है वो जगह थोड़ी सी सिकुड़ जाएगी, यानी कि कम हो जाएगी। और फिर होगा ये कि जब हवा अंदर आएगी तो फिर कम जगह होने की वजह से वहाँ प्रेशर बनाएगी, जिसकी वजह से जो हमारी मसल रिलैक्स थी वो होएगी और फिर चालू हो जाएगी मशीन।